वेलकम बैक टू माय शॉर्ट। सो गाइस, आगे बढ़ने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, उसके साथ में बेल नोटिफिकेशन को पे सेट कर देना। सो गाइस, आज मैं लाया हूँ ऑयल पेस्टल। सो गाइस, इस वीडियो का टाइटल होगा अनबॉक्सिंग ऑयल पेस्टल रिव्यू। सो गाइस, चलते हैं मेरे टेबल की ओर। सो गाइस, आ चुके हैं अपनी टेबल पे और ये रहे ऑयल पेस्टल्स मिक्सिंग का मैजिक। तो गाइस, सबसे पहले तो हम इसका बैग पढ़ लेते हैं। तो इसका बैग में इसका MRP है 35 रुपीज़ और बाकी ये कुछ ऐसे बनता है। ओके, सो अभी फटाफट से खोलते हैं इसे। लेट्स गो, फटाफट से खोलते हैं। सो खुल गया भाई साहब। सो ये रहा इसकी जगह, तो इसे फटाफट से हम ओपन कर लेते हैं। सो गाइस, मैंने खोल लिए हैं और अभी फटाफट से हम इसे ओपन कर लेते हैं। ऐसे हम इसको निकालेंगे बाहर। ओ भाई गाइस, आप लोग देख सकते हो ये रहे इतने सारे मेरे ऑयल पेस्टल्स। देख सकते हो इसमें टोटल 15 नंबर देख लेते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11। गाइस, ये रहे हमारे सारे कलर्स और ये रहा हमारा कैमल शेप का। तो मैं आपको लोग नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि हाउ टू यूज ऑयल पेस्टल्स। तो उसकी ड्राइंग भी वीडियोस आएंगी, बहुत सारी चीजें आएंगी इसी। गाइस, आई होप आप लोगों को मेरे ऑयल पेस्टल्स अच्छे लगे होंगे। तो गाइस, आज की इस में इतना ही। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।